ये भी साथ में। एक साथ है। उठा के 5 सेकेंड 1 2 3 4 5 नीचे रखना। ओके 1 2 3 4 5 नीचे। वो भी 1 2 3 4 5 नीचे। ये उठाइए 1 2 3 4 5 वो 1 2 3 4 5 नीचे। ये भी फोल्ड फोल्ड करिए। वजन लेके कमर उठाना ऊपर ऊपर उठाइए। 1 2 3 4 5 उठा के 5 सेकेंड होल्ड करना। 1 2 3 4 5 नीचे रखिए। और एक बार नॉन अगेन 1 2 3 4 5 नीचे। और एक बार 1 2 3 4 5 रिलैक्स। अभी मेरा हाथ आपके इधर नीचे रखूंगी, उसको नीचे दबाना प्रेस। एक मिनट वजन डालिए, पूरा वजन डाल। नहीं नहीं मेरा हाथ रखिए रखिए, पूरा वजन डालिए, पूरा वजन डालिए, वजन डालिए पूरा पूरा। बोलो एक बार बोलो। মানে পুরো প্রেসার দেন ওটার উপরে। হ্যাঁ दीजिए प्रेशर। আরো দেন। और ज्यादा ज्यादा प्रेशर অসুবিধা নেই, আপনি দেন না। दीजिए दीजिए इनका। और আরো দেন আরো দেন, और পুরো দেন। और बस 1 2 3 4 5 रिलैक्स। और एक बार दबाइए। हाँ रुको, मैं बोलूंगी बाद में। प्रेस प्रेस नीचे दबाओ दबाओ दबाओ। और नहीं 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 कुछ नहीं होगा। दबाइए, पूरा वजन डालिए, दबाइए दबाइए। और 1 2 3 4 5 रिलैक्स। घर में टवल रोल रहेगा ना, वो रख के इधर नीचे। अभी मैं हाथ रखी थी ना। না না টাওয়াল টাওয়াল रोल रोल टावल रोल इधर करी। रख के प्रेस करना। बालिश ठीक है? बालिश में दे सकते, बालिश। ये नहीं टवल। हाँ टावल रोल ओके। इससे नहीं अच्छा नहीं आएगा। ओके प्रेशर। टावल हाँ टवल शुरू करें। हाँ इधर रख के प्रेस। ऐसा इधर पकड़िए, इधर पकड़िए। ये बॉडी सीधा रहना, इधर मूवमेंट होना। ऐसा 1 2 3 4 5 स्ट्रेट इस तरफ। 1 2 3 4 5 स्ट्रेट। 1 2 3 4 5 स्ट्रेट इस तरफ। 1 2 3 4 5 इसके बाद हाथ ऐसे सीधा रखिए, थोड़ा ऊपर आने की कोशिश करिए। ऊपर ऊपर ये उनके उल्टे होते हैं। ओके ओके। देखो 1 2 3 हाथ गिरा था। हाँ बस ऐसा। काउंट काउंट करिए। 1 2 3 4 5 नीचे। ओके वापस 1 2 3 4 5 नीचे। ओके এখানে বালিশ प्रॉब्लम দিব। हो रहे
কেন বালিশ দিব নাকি বালিশ ছাড়া? आपका मर्जी। হুম হ্যাঁ इन কোনো সমস্যা নেই না আপনার ইচ্ছা আচ্ছা আচ্ছা अभी ऐसा पकड़ के ऐसा। এভাবে हम्म এভাবে ऐसा। ओके 1 चल, 2 हाँ। 3 4 5 नीचे। किस साइड पे प्रॉब्लम है अभी? इस साइड पे ना? इसे हाँ, ये जाल ऐसा लेके पकड़ के 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 एक एक बाद में दो। हम्म, ओके एक नहीं नहीं, पहले ये एक बाद में ये एक दोनों साथ में एक साथ है, में। हाँ। দুই ओके হ্যাঁ उल्टा लेट सकते हैं आप। उल्टा उल्टा উপর হয়ে শুইতে বলতেছে ওই চশমা चश्मा निकाल। চশমা নেবে না হ্যাঁ আমি তো বলতে কে আনবি हाथ पीछे करें, पीछे नहीं, इधर। ये भी थोड़ा सर उठा के ऐसा 1 2 3 4 5 नीचे हो जाएगा। रिलैक्स रिलैक्स। वापिस ऊपर আবার 1 2 3 4 5 नीचे और एक बार 1 2 3 4 5 नीचे। ओके मैं ये निकाल दूंगी मैं। वो भी आगे लेके आइए। ऐसा रखिए, ऐसा ऐसा रखिए। ऐसा करके सीधा देखना। ओके 1 2 3 4 5 रिलैक्स। लेट जाइए नीचे, पूरा लेट जाइए आराम से। और एक बार और एक बार। ये एल शेप आना सीधा आना। এল সেট একটু সামনে হ্যাঁ इससे स्ट्रेट ये रहना, इससे स्ट्रेट ये रहना। सीधा 1 2 3 4 5 रिलैक्स। ओके अभी এভাবে করতে পারবো हाँ, ये भी कर सकते हैं आप। হ্যাঁ ये उठा के ये करना। एक बार उठिए, হুম एक बार उठिए। नहीं नहीं नहीं, ये ऐसा। उठा के ये सीधा देखना, सीधा। इधर प्रेशर फील हो रहा है आप? ऐसा 1 2 3 4 5 रिलैक्स। ইবে না কোমর বেশি ইবে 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 ভালো দেয় হ্যাঁ ইবে ভালো দিস ইজ গুড गुड। It will be like he step feel by step. she feel more now ইবে pressure ইবে প্রেসার কত বেশি 1 2 3 4 5 रिलैक्स। इसके बाद में ऐसा सीधा। पूरा हाँ नहीं नहीं, यस। ओके কি আছে দেশ हाँ नहीं नहीं, नीचे नॉट गुड। वो If कर she is सकते हैं feeling हाँ uncomfortable, discomfort, no, don't do that movement. Okay, till this you continue. Every exercise 10 repetitions. First initial days for 10 days like that. बाद में she can increase up to 15-20 repetitions. Okay. अभी मैं 3 बार बोली थी सब एक्सरसाइज।
सुबह शाम को करना है हम्म, सब एंड होल्डिंग फॉर 5 सेकेंड्स हाँ। सब होल्डिंग है ना 5 बाद में 10 सेकेंड्स हम्म। 1 2 3 अप टू 10 up to 10 3 4 5 6 7 8 9 10 ओके okay